નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો દવે ક્લાસીસ યુટ્યુબ ચેનલમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે એકમ કસોટી ડિસેમ્બર બે હજાર અને ચોવીસ ધોરણ છે આઠ અને જેનો વિષય છે હિન્દી જે તમારી એકમ કસોટી લેવાની છે તો એની તારીખ છે એકવીસ બાર બે હજારને ચોવીસ અને તેના કુલ ગુણ રહેશે પચીસ તો આપણે ચાલો સોલ્યુશન જોઈએ प्रश्न एक सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए अच्छा कुल गुण से पांच एम पहलू से कच्छ की शेर पाठ के लेखक कौन है तो जवाब आरेश धोलकिया बीजू डायरी शब्द किस भाषा का है तो जवाब अंग्रेजी गुजरात में भूचाल कब आया था तो जवाब आ सन बेहजार एक चौथु लेखन में पता और तारीख किस और लिखनी चाहिए तो जवाब बाई और पांच कच्छ का प्रवेश द्वार किसे कह सकते हैं तो जवाब आवसे साम खियाली प्रश्न बे रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए गुरु शिष्य को पत्र लिखते समय खाली जगह अभिवादन का प्रयोग कर सकते हैं तो जवाब आवश्यक चिरंजीव बीजू भद्रेश्वर का जैन यात्रा धाम खाली जगह वर्ष पुराना है तो सौ त्रीजू व्यवसायिक पत्र लिखते समय खाली जगह अभिवादन का उपयोग कर सकते हैं तो जवाब आवश्य महोदय चौथ गांधीधाम में खाली जगह प्रजा पाकिस्तान से आकर बस गई थी तो जवाब पांच कच्छ के नलिया शहर में तहसील केंद्र और वायु सेना का मुख्य अड्डा है तो जवाब आवश्यक नलिया आज खाली जगह थी तेनाली रह पांच प्रश्न त्रन प्रश्न के उत्तर लिखिए किन्हीं पाँच अन्य तेनापन कुलगुण से पाँच डायरी के लिए हिंदी में किन शब्दों का प्रयोग किया जाता है तो जवाब आसे डायरी के लिए हिंदी में दैनंदिनी देन दैनिकी जैसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है दूसरा कंडला से दक्षिण की ओर कौन सा प्रसिद्ध जैन धाम है तो जवाब कंडला से दक्षिण की ओर भद्रेश्वर अति प्राचीन जैन मंदिर यात्रा धाम है त्रिजु पत्र लेखन के विभिन्न रूप के नाम लिखिए व्यक्तिगत पत्र कार्यालय पत्र और व्यवसायिक पत्र आदि पत्र लेखन के विभिन्न रूप है प्रश्न चार रणोत्सव का आयोजन किसके द्वारा किया जाता है तो जवाब आवश्य रणोत्सव का आयोजन सरकार एवं स्थानीय जनता द्वारा किया जाता है पांच आजकल पत्र किस किस माध्यम से एक दूसरे तक पहुँचते हैं तो जवाब आसे आजकल पत्र डाक कुरियर और ईमेल के माध्यम से एक दूसरे एक दूसरे तक पहुंचते हैं। छठ कच्छ देखने के विषय में क्या कहा जाता है तो जवाब कच्छ देखने के विषय में कहा जाता है कि कच्छ नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा यह गुजरात का गौरव है प्रश्न सात आपके घर डाक देने कौन आता है तो जवाब आवसे हमारे घर डाक देने डाकिया या कुरियर वाला आता है आठ भुज में कौन सी संस्था कार्यरत है तो जवाब आसे भुज में हस्तकला के परिचय के लिए सृजन संस्था कार्यरत है प्रश्न चार दिए गए परिच्छेद का हिंदी में अनुवाद कीजिए अने तेना रहसे पांच तो अह तमने गुजराती फकरो आपेलो है हम आज फकरा ने तेरे हिंदी अनुवाद करवानो छे करने तो हूँ हिंदी नो अनुवाद जो चु हिरण नदी की पश्चिम की तरफ सूरत दादा विदा ले रहे है संध्या के समय पक्षियों की टोलियाँ अपने घोंसलों की ओर उड़ रही है भैंसों का झुंड और गायों का समूह अपने मालिक के घर की तरफ और लौट रहा है उस समय रिमझिम रिमझिम वर्षा शुरू हुई लोग असह्य गर्मी की पीड़ा से मुक्ति का आनंद ले रहे थे केवल मनुष्य ही नहीं पशु पक्षी और जीव जंतु भी शांति का अनुभव करने लगे એવી જ રીતે આ બીજો ફકરો છે અને ફકરાનો હિન્દીમાં અનુવાદ થશે આજ દિનાંક દસ અગસ્ત દો હજાર ગયાર રાત કો નીંદ નહી આ રહીથી ખુશી કા ઠિકાણા ન થા कब सुबह हो जाए इसका इंतज़ार था स्कूल से सैर जाने के आनंद में कल्पना करते करते मुझे नींद आ गई बड़े सवेरे चार बजे अलार्म अलार्म बजा और मम्मी की आवाज़ आई राकेश उठो चार बज गए मैं आनंद तथा उत्साह से उठा मन में डर भी था कि मास्टर जी डांटे नहीं स्नानादि संपन्न करके स्कूल पहुंचा सब साथ ही आ पहुंचे थे मास्टर जी ने सबको बस में बिठाया और हम शहर की शहर के लिए निकल पड़े प्रश्न पांच आप अपनी पाठशाला में किसी यात्रा पर गए हो तो उसका वर्णन अपने शब्द में कीजिए अने तेना कुल ऐसे तो અહીંયા મેં લખેલ છે તો તમે આ રીતે પણ વર્ણન કરી શકો છો અને તમે તમારા રીતે પણ વર્ણન કરી શકો છો अने तमे अथवा म प्रश्न पाँचा मां आपने की हुई किसी यात्रा का वर्णन करते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए तो आप इसके और में आप पत्र भी लिख सकते हैं तो वो भी मैंने आंसर दिया है तो जो आप देख सकते हो प्रश्न पाँच ब नीचे दिए गए विशेषणों का वाक्य में प्रयोग कीजिए किन्हीं एक अने तेनु कुल गुण से एक एम पहलू है दयावान तो तनु वाक्य बन से कि राजा बहुत दयावान था बीजू मूल्यवान समय सबसे मूल्यवान वस्तु है तीजु कृपालु संत कृपालु होते हैं चौथों થોડાસા દાલ થોડાસા નમક જ્યાદા હે પાંચ અચ્છા મોહન એક અચ્છા લડકા હે પ્રશ્ન પાંચ દિયે ગયે શબ્દો કો શબ્દકોષ કે ક્રમે લીખીએ તો અહીંયા ઘણા બધા શબ્દો આપ્યા છે અને એને આપણે ક્રમમાં લખવાના છે તો અહીંયા સૌથી પેલો શબ્દ આવશે કે અભિવાદન બીજો આવશે અભ્યાસ ચિરાગ પ્રગતિ મહકના વિનય શાયર સંગ્રામ સંધ્યા હમદર્દ તો આ રીતે એને ક્રમમાં લખાશે વિદ્યાર્થી મિત્રો વિડીયો પસંદ આવે તો વિડીયોને લાઈક કરો ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને વિડીયોને વધુમાં વધુ શેર કરો અને પરીક્ષા માટે બેસ્ટ ઓફ લક થેન્ક યુ